वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज हमारे पास सैमसंग की डिवाइस है A037 A03। तो इसको दोस्तों एफआर पे लगा हुआ है। आज हम इसका एफआर पे रिमूव करेंगे। कैसे रिमूव करेंगे? बिल्कुल सिंपल है, आसान है, कोई इतना मुश्किल मेथड नहीं है ये। तो दोस्तों बिल्कुल आसान मेथड है ये। तो चलिए आपको चेक करवाते हैं इसको एफआर पे लगाया या नहीं लगाया है। वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि आज मैं कुछ अलग तरीके से ही आपको एफआर पे रिमूव करना सिखाऊंगा, जिसमें सैमसंग का एंड्रॉयड 11 वर्जन, एंड्रॉयड 12 हो, एंड्रॉयड 13 हो, चाहे 2023 की लेटेस्ट सिक्योरिटी हो। बिल्कुल सिंपल और आसान है इसका एफआर पे रिमूव करना, वो भी जस्ट 4 या 5 मिनट में है। मैनुअल तरीका कोई भी आप करते हैं जिसमें सैमसंग का अकाउंट लगता है, इसका लॉन्चर इंस्टॉल होता है, वो बहुत मुश्किल मेथड होते हैं। तो सबसे पहले वाईफाई कनेक्ट करते हैं। तो दोस्तों इसका वाईफाई मैंने कनेक्ट कर दी है। अभी आपको चेक करवा देते हैं इसमें एफआरपी लगाया कि नहीं लगाया। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, ये वीडियो स्किप करने वाली नहीं है। अगर आप स्किप करोगे तो आपको पता नहीं चलेगा भी आप लेटेस्ट सिक्योरिटी के जितने भी मॉडल हैं उनका एफआरपी कैसे रिमूव कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री। कोई पेड सर्विस नहीं है, कोई मैनुअल तरीका नहीं है, ना तो कोई सैमसंग का कॉल लगाना है, ना कोई लॉन्चर इंस्टॉल करना है, ना कोई हिडन नोटिफिकेशन इस्तेमाल करना है, कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी है। ये देखें इसमें हमारा लॉग लगा हुआ है। उसके बाद यूज़र जीमेल अकाउंट के ऊपर क्लिक करते हैं। दोस्तों मेरी कोशिश होती है भी आपके साथ जो नए नए तरीके हैं, जो नए नए सॉफ्टवेयर हैं या फ्री टूल हैं, वो आपके साथ शेयर करूँ ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि आजकल शॉप के ऊपर काम आता है तो ज़्यादातर ये एफआरपी लगे हुए मॉडल आते हैं, जिनमें ये सैमसंग हो गया, ओप्पो हो गया, वीवो हो गया। आज तो मैं सैमसंग की वीडियो लेके आया हूँ, इंशाल्लाह नेक्स्ट जो है इसके ऊपर ओप्पो के ऊपर लेके आएंगे बिल्कुल फ्री में, जो टूल के साथ हम कैसे इसका एफआरपी रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो है हमारा एफआरपी लगा हुआ है, ये A03 है सैमसंग का। तो चलते हैं पीसी की तरफ। वहाँ पे हमने कौन से 2 टूल हैं जो यूज़ करने हैं, जिनकी मदद से हम बिल्कुल फ्री जो है इसका एफआरपी रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए पीसी की तरफ चलते हैं, वहाँ पे जाके आपको दिखाते हैं। जी तो दोस्तों हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं। हमें 2 टूल की ज़रूरत पड़ेगी, वो बिल्कुल फ्री टूल हैं, कोई आपको पेड टूल नहीं लेना पड़ेगा। सबसे पहले आपने चिमरा इंस्टॉल कर लेना है और इसके ऊपर आपने फ्री जो है ना अपना अकाउंट बना लेना है। और इसके बाद एक टूल और है, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो चिमरा का अगर आप अकाउंट बना सकते हो ठीक है, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका अकाउंट और यूज़र नेम दे दूँगा, बिल्कुल फ्री है। आपने इसको इंस्टॉल करके जस्ट वो यूज़र नेम और लॉगिन लगा देना है, और आगे क्या मेथड करना वो मैं आपको बताता हूँ। तो ये मेरे सब्सक्राइबर के लिए, मेरे व्यूवर के लिए बिल्कुल चिमरा का अकाउंट जो है बिल्कुल फ्री है। तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। लिंक ना भी दूँ तो आप मेरा नीचे व्हाट्सअप का नंबर है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके पूरी वीडियो देख के मुझे आप मैसेज कर देना व्हाट्सअप के ऊपर, मैं आपको चिमरा का लॉगिन और यूज़र दे दूँगा। जी तो दोस्तों मैंने पहले इसका जो है अकाउंट जो है एक्टिव कर रखा है, आपको भी मिल जाएगा। आपने मुझे व्हाट्सअप पे मैसेज कर देना, फ्री में आपको मिलेगा, कोई पेड नहीं है, कोई इसके चार्जेस नहीं है। तो इसको लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद हमारा मेल के ऊपर एक मैसेज आएगा, वो हमने इसके ऊपर लगाना है, तब जाके हमारा जो चिमरा है वो लॉगिन होगा। दोस्तों ये आप सबके लिए बिल्कुल फ्री है, ये न्यू मेथड है एफआरपी रिमूव करने का। दोस्तों हमारा जो मैसेज है वो मेल में चला गया है। मेल से हम मैसेज में जो भी कोड आएगा वो वहाँ यहाँ पे लिख के ना इसको ओके करेंगे तो हमारा जो चिमरा है वो लॉगिन हो जाएगा। दोस्तों जितने भी सैमसंग के MTK के मॉडल हैं, चाहे वो एंड्रॉयड 11 है, 12 है, 13 है, उन सब का इससे ये एफआरपी आप रिमूव कर सकते हैं, बिल्कुल ईजी, बिल्कुल लेटेस्ट सोल्यूशन है ये आप लोगों के लिए। तो ये देखें हमारा जो है चिमरा लॉगिन हो चुका है। तो जस्ट हमने करना क्या है दोस्तों, हमने मोबाइल को पावर ऑफ़ करना है। पावर ऑफ़ करके जस्ट हमने जो है ना इसको केबल लगानी है, कुछ नहीं करना, कोई वॉल्यूम अप और डाउन प्रेस नहीं करना है आप लोगों ने, ठीक है ना। जस्ट आपने केबल लगा देनी है। केबल लगाने के बाद थोड़ी देर में ये मोबाइल जो है वो अपना ब्रूम मोड में चला जाएगा। वहाँ से जो है आप बिल्कुल दूसरा जो टूल है उसका लिंक मैं दूंगा, वहाँ से आप उसको ओपन करके एफआरपी रिमूव कर लेना, बिल्कुल रिमूव हो जाएगा। बिल्कुल आसान और सिंपल तरीका है ये। तो चलिए मोबाइल को पावर ऑफ़ करते हैं। मोबाइल को पावर ऑफ़ करके जो है वो पीसी के साथ लगा देते हैं।
पहले आपको चेक भी करवा देते हैं भी हमारा मॉडल कौन सा है। A03S हमारा मॉडल है। जी तो दोस्तों आपके सामने ये मॉडल शो हो चुका है। तो बिल्कुल आसान और सिंपल तरीका है, मॉडल आपके सामने है। ये देखें, इसका लाइसेंस नहीं है, एक्टिव नहीं है, तो ये फिर भी हमारा वर्क करेगा, वो भी FRP रिमूव करते हुए। तो आपने कोई इसका एक्टिवेशन नहीं लेनी, कुछ नहीं लेनी, जस्ट आपने मुझे मैसेज कर देना, आपको यूज़र नेम और पासवर्ड जो है इसका मिल जाएगा। तो जी तो दोस्तों मैंने मोबाइल को उतार दिया। मोबाइल को उतार के पावर ऑफ करके जस्ट हम केबल लगाएंगे। जैसे हम केबल लगाएंगे हमारा जो प्रोसेस है वो चालू हो जाएगा। मेरे साथ रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। ये देखें, मैंने जो मोबाइल है वो पावर ऑफ करके लगा दिया है। हमारा जो प्रोसेस है वो चालू हो चुका है। तो यहाँ से गौर से सुनने वाली बात यह है, डिवाइस मैनेजर मैं ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे पहले नंबर वाले के ऊपर क्लिक कर देते हैं। डिवाइस मैनेजर हमारा ओपन हो चुका है। दोस्तों हमने चिमरा को ऑफ़ कर देना है अभी 5 या 10 सेकंड के बाद। इसका काम यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। डिवाइस मैनेजर ओपन हो चुकी है। तो हमने जो है अभी चिमरा को ऑफ़ कर देना है, बिल्कुल ही बंद कर देना है। तो चिमरा ऑफ़ करने के बाद 3 से 4 सेकंड के बाद हमारी जो पोर्ट है वो डिवाइस मैनेजर में शो हो जाएगी। VCOM वाली या UCOM वाली पोर्ट शो होगी MTK की। तो दोस्तों बिल्कुल सिंपल और आसान मेथड है ये। कोई आपको पेड पैसे नहीं देने पड़ेंगे, किसी को कुछ नहीं करना पड़ेगा। जस्ट ये 2 टूल आपने डाउनलोड कर लेने। ये देखें, मैंने चिमरा को जो है वो यहाँ से ऑफ़ कर दिया है। अभी आप डिवाइस मैनेजर पे चेक करें, अभी तक कोई ड्राइवर शो नहीं हुआ है। ये देखें, ये हमारे जो ड्राइवर हैं वो शो हो चुके हैं, VCOM वाले। और ये दूसरा जो टूल है इसको हम ओपन कर लेते हैं। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बिल्कुल फ्री टूल है ये, कोई पेड टूल नहीं है। तो इसको हमने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे FRP, सैमसंग FRP रिमूव। ये देखिए दूसरी लाइन में तीसरे या चौथे नंबर पे ये आएगा सैमसंग FRP रिमूव। इसके ऊपर क्लिक करके हमने स्टार्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। तो हमारा जो है FRP रिमूव जो है वो हो जाएगा, चाहे वो एंड्रॉयड 11 है, 12 है, 13 है, एंड्रॉयड 10 है। कोई भी सैमसंग का MTK का मॉडल है उसका आप जो है FRP रिमूव ऐसे कर सकते हैं। ये देखिए हमारा जो प्रोसेस है वो चालू हो चुका है इस टूल के ऊपर। और ये तकरीबन ज़्यादा टाइम नहीं लेता है, जस्ट आधा मिनट लेगा। ये देखिए हमारा जो है वो FRP 100% रिमूव हो चुका है। आप ये दे सकते हैं, बिल्कुल टूल वर्क करता है, ये 100% वर्किंग करता है। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन की तरफ चलते हैं, आपको चेक करवाते हैं हमारा FRP रिमूव हुआ है या नहीं हुआ है।